दोस्तों, कैसे ये लड़की मछली बनकर दोबारा से अपने टीम साथियों के साथ चली गई। दरअसल इस लड़की को बचपन से ही मछली बनने का शौक है और ये बचपन से ही मछलियों वाली हरकत करती आई है, लेकिन आज तो बहुत ही ज्यादा हो गया था। ये लड़की अपने पापा को बोलती है, पापा मुझे मछली बनना है। तो इसका बाप बोलता है, तुम पागल तो नहीं हो गई हो, कोई इंसान मछली कैसे बन सकता है। तो ये लड़की बोलती है, कुछ भी करो मुझे बनना है। तो इसका बाप शहर की सबसे बड़ी डिजाइन कंपनी में आ जाता है और अपनी पूरी कहानी कंपनी वालों को बता देता है। तो यह कंपनी वाले इस लड़की के लिए मछली वाला सूट बनाने में लग जाते हैं। लेकिन क्या यह लड़की मछली बन पाएगी या इस लड़की का दिल टूट जाएगा, तो वह देखने से पहले अगर आप लोग शादीशुदा हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना, और अगर आप सिंगल हो तो ये वाला इमोजी जरूर सेंड कर देना। आखिर में आप लोग देख सकते हो ये लड़की तो सच में मछली बन गई।